तो हेलो फ्रेंड, कैसा हो? मैं आपसे स्वागत हूँ आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल एस एक्सपेरिमेंट में। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैंने एक ट्राइपॉड का अनबॉक्सिंग करके दिखाया है। इसकी पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में बताया, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर अब तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। हमारे चैनल पर ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेंगी, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।